हम लोग पिछले 1.5 घंटे से चल रहे हैं एंड इट्स बीन अमेजिंग टिल नाउ। थोड़ा चीज़ें ऊपर नीचे हो रही है यहाँ इतने पेड़ नीचे गिरे हुए हैं और वो सारी चीज़ें हैं, क्या क्या चल रहा है। ठीक है, इट्स रियली फन। बहुत तेज़ बारिश हो गई। प्लीज़ कैरी योर विंडशील्ड इफ़ यू हैव वन। मेरे दोस्तों ने तो शुरू कर दी है कि वो भीगना बिल्कुल नहीं चाहते हैं। अभी मैंने मेरा मोबाइल छोड़ के GoPro पे आया हूँ मैं, ठीक है, एंड वी डोंट फाइंड एनी एरोज नाउ, काइंड ऑफ लॉस्ट। यार ये ट्रैक पे आना है ना तो प्लीज फॉलो दिस एरोज, इट विल रियली हेल्प यू टू फाइंड आउट वेयर एग्जैक्टली द waterfall. Yes. Waterfall I was talking about. They're still trying to figure out कहाँ कैसे जाना है। फिर से बारिश शुरू हो गई है, बहुत तेज बारिश है, बहुत मज़ा आ रहा है यार। यहाँ इतना फोटोजेनिक है ना, चीज़ें वो कहते हैं ना मदर्स नेचर। पता नहीं मुझे कितना व्यू आ रहा होगा बट इट्स ऑसम। शिवाजी शिवाजी। बहुत लालची हो रहे हैं इतना मज़ा आ रहा है, वाटरफॉल इतना सुपर्ब है। अब हमारा मन है कि यहाँ जाने का, वो पॉइंट उधर।
फाइनली लिविंग फ्रॉम दिस प्लेस। ओह बहुत ही अच्छा बहुत ही अच्छा सफर रहा यार। बारिश हुई, क्रैब्स देखे, वॉटरफॉल